हेलो दोस्तों, मैं डॉक्टर राशि पोद्दार आज फिर से आप सभी का अपने चैनल में स्वागत करती हूँ। आज मैं आप सभी लोगों को रोडोडेंड्रॉन दवाई के बारे में जानकारी दूंगी, जो आपके अभी का मौसम, जो आंधी, तूफान, बारिश, बिजली कड़कना, इस मौसम में बहुत काम आएगी। इस मौसम में किसी को भी जॉइंट पेन अचानक चालू हो जाता है, मसल्स पेन चालू हो जाता है, नर्व पेन चालू हो जाता है, पेट की कोई तकलीफ चालू हो जाती है, थकान, कमजोरी, सर दर्द अचानक ही चालू हो जाता है। तो दोस्तों, ये इस मौसम में रोडोडेंड्रॉन दवाई बहुत जादू का असर करती है। दोस्तों, दवाई का नाम नोट कीजिएगा। यह दवाई आप 6 गोली सुबह 6 गोली रात को लीजिए। ऐसा आपको सिर्फ 3 दिन तक करना है। आपकी सभी प्रॉब्लम्स बहुत जल्दी ठीक हो जाती है। तो दोस्तों, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और देखते रहिए। थैंक यू।